हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल मोनो आयुर्वेदा में। दोस्तों, आज मैं आपके सामने खांसी का नुस्खा लेकर आया हूं, जो कि बहुत ही अच्छा नुस्खा है। जिन मेरे नौजवान दोस्तों में या बुज़ुर्गों में या महिलाओं में या बच्चों में खांसी ठीक नहीं हो रही हो, जो दवाई खाते खाते परेशान हो गए हो दोस्तों, वह एक बार इस नुस्खे का प्रयोग करके देखें और इस बीमारी को ठीक करें। दोस्तों हमें पंसारी के यहाँ से 3 जड़ी बूटियाँ लेकर आनी हैं, जो कि आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। दोस्तों, नंबर 1 पर हमें छोटी पीपल लेकर आना है, और नंबर 2 पर अतीस लेकर आना है, और नंबर 3 पर काकड़ा सींगी लेकर आना है। दोस्तों, इन तीनों दवाइयों को 100-100 ग्राम लेकर आना है और बारीक कूट पीस करके चूर्ण बना ले, और शहद में मिलाकर इसकी बेर की गुठली के बराबर छोटी छोटी गोलियां बना ले दोस्तों। और इन गुठलियों के बराबर गोली बनाकर दिन में 3 से 4 गोली लेनी है, और इनको मुंह में डाल करके इसको चूसते रहे। कुछ दिन यह प्रयोग नियमित रूप से करने से यह खांसी, पुरानी से पुरानी खांसी भी ठीक हो जाएगी दोस्तों। आप इसका प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों, और अपनी पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक कर सकते हैं दोस्तों। यह वीडियो अपने दोस्तों को भी दे, ताकि ज़रूरतमंद इंसान इसका फ़ायदा उठा सके। राम राम, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।